ପିଲାମାନେ ଆମେ ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଥ୍ରୀ ପଢ଼ିବା। ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଥ୍ରୀ ପୂର୍ବରୁ ଯେଉଁ ଦୁଇଟା କ୍ଲାସ୍ର ପଢ଼ା ଯାଇଥିଲା ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ୱାନ୍ ଆଉ ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଟୁ, ସେଥିରେ ତମକୁ ମୁଁ ଆଲୋଚନା କରିଦେଉଛି, ରିକେପ୍ କରିଦେଉଛି କ'ଣ ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ପଢ଼ିଥିଲେ ଆମେ ମାଇନର ଅପୋଫାକ୍ଟର, ସୋ ଦ ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଥ୍ରୀ ତାକେ ୟୁଜ୍ କରିକି ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ଆଉ କିଛି ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ନାହିଁ ଆମେ କିଛି ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା, କିଛିଟା କନ୍ସେପ୍ଟ ଅଲଗା। ତେଣୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ୟୁଜ୍ କରିବା ଡିଟରମିନେଣ୍ଟର ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଥ୍ରୀରେ ପ୍ରପର୍ଟି ୱାନ୍ରୁ ଯେଉଁ ପଢ଼ା ଯାଇଥିଲା ସେଗୁଡ଼ାକ ଆଲୋଚନା କରିବା, କାରଣ ମୁଁ କହିଛି ତମକୁ ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ୱାନ୍ ଆଉ ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଟୁରେ ଯେତେ ଗୁଡ଼ାକ ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ପଢ଼ା ଯାଇଛି ସବୁ ଗୁଡ଼ାକ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ, ତାକୁ ୟୁଜ୍ କରିକି ଡିଟରମିନେଣ୍ଟର ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେଇପାରିବ। ତାହେଲେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଡିଟରମିନେଣ୍ଟର ଥ୍ରୀରେ ଏହା ଆସିଲା, ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଥ୍ରୀରେ ମୁଁ ଏହା କହିବି ନା ଯେତିକି ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ପଢ଼ା ହେଇଥିଲା ତାକୁ ମୁଁ ଆଗେ ଆଲୋଚନା କରିଦେଉଛି। ଫାଷ୍ଟ ଲକ୍ଷ୍ୟକର ଆଉ ଲେଖୁନାହିଁ, ଯାହା ପଢ଼ା ଯାଇଥିଲା ତାକୁ ମୁଁ ରିକ୍ୟାପ୍ କରୁଛି। ଫାଷ୍ଟ ଥିଲା ଯେ ଯଦି ଆମେ ରୋଟାକୁ କଲମ କରିବା, କଲମଟାକୁ ରୋ କରିବା, ତାହେଲେ ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ କେବେ ଚେଞ୍ଜ ହେବ ନାହିଁ। ତାମାନେ ଏହା ଜାଣିଥିଲେ ଯେକୌଣସି ଗୋଟେ ମେଟ୍ରିକ୍ସ ଯଦି ଏ ହୁଏ, ଏ ର ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ ଯାହା, ଏ ଟ୍ରାନ୍ସପୋଜର ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ ସେୟା, ତାହେଲେ ସେ କହୁଛି ଯଦି ଆମେ ରୋକୁ କଲମ କରିବା, କଲମକୁ ରୋ କରିବା, ତାହେଲେ ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ ସମାନ ରହିବ। ଇଏ ହେଲା ଫାଷ୍ଟ ପ୍ରପର୍ଟିଜ୍ ଥିଲା। ନେକ୍ସଟ ଥିଲା ଯଦି ଆମେ କ'ଣ କରିବା ନା କୌଣସି ରୋ କୁ ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ କରିବା, ଫାଷ୍ଟ ରୋଟା ସେକେଣ୍ଡ ରୋ କଲି, ସେକେଣ୍ଡ ରୋଟା ଫାଷ୍ଟ ରୋ କଲି, ବା ଫାଷ୍ଟ କଲମଟା ସେକେଣ୍ଡ କଲମ କଲି, ସେକେଣ୍ଡ କଲମଟା ଫାଷ୍ଟ କଲମ କଲି, ତାହେଲେ ସେ କହୁଛି ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ ଯାହା ଆସିବା କଥା ସେତିକି ଆସିବ, କିନ୍ତୁ ନେଗେଟିଭ ଆସିବ। ଫୋର୍ ଆସିଥାନ୍ତା ମାଇନସ୍ ଫୋର୍ ଆସିବ, ଫାଇଭ୍ ଆସିଥାନ୍ତା ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍ ଆସିବ, ଡେଲ୍ଟା ଆସିଥିଲା ଯଦି ମାଇନସ୍ ଡେଲ୍ଟା ଆସିବ, ମାନେ ଯଦି ଏକ୍ସଚେଞ୍ଜ କରିବା ରୋ କୁ କଲମ କୁ ତାହେଲେ ନେଗେଟିଭ ଆସିବ, ଯଦି ଦୁଇଟା ଆଡଜଷ୍ଟମେଣ୍ଟ ମାନେ ପାଖାପାଖି କରିବା। ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଯିବା ତିନି ନମ୍ବରରେ, ତିନି ନମ୍ବର ଥିଲା ଯଦି ଗୋଟେ ରୋ ସହିତ ଆଉ ଗୋଟେ ରୋ ର ଏଲିମେଣ୍ଟସ ଆଇଡେଣ୍ଟିକାଲ ବା ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ ଥିବ ତାହେଲେ ସେମାନଙ୍କର ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ ଜିରୋ। ଯଦି ଗୋଟେ ରୋ ସହିତ ଆଉ ଗୋଟେ ରୋ ର ଏଲିମେଣ୍ଟସ ଆଇଡେଣ୍ଟିକାଲ ଥିବ ବା ଇକ୍ୱାଲ କହୁଛେ ବା ପ୍ରପୋର୍ସନାଲିଟି ଥିବ, ପ୍ରପୋର୍ସନାଲ କହିଲେ ସପୋଜ ଏଠି ଥିବ ଏ ବି ସି, ଏଠି ଥିବ ଟୁ ଏ ଟୁ ବି ଟୁ ସି, ଏଠି ଅଛି ମନେକର ଡିଇ ଏଫ, ତାହେଲେ ସେ କହୁଛି ଏଇ ରୋ ଆଉ ଏଇ ରୋ ସହିତ ପ୍ରପୋର୍ସନାଲିଟି ଅଛି, ଟୁ ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ ହେଇକି ଅଛି, ତାମାନେ ସେ କହୁଛି ଆର ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ ଜିରୋ। ତାହେଲେ ଗୋଟେ ରୋ ର ଏଲିମେଣ୍ଟସ ଏନି ଅଦର ର ଏଲିମେଣ୍ଟସ ର ପ୍ରପୋର୍ସନାଲିଟି ହେଇକି ଥିବ, କିଛି ମଲ୍ଟିପ୍ଲାଏ ହେଇକି ଥିବ ବା ଇକ୍ୱାଲ ଥିବ, ସେତିକି କଣ୍ଡିସନରେ ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ ଜିରୋ ଆସିବ। ନେକ୍ସଟ ଆମେ କହିବା ଯେ ଯଦି କୌଣସି ଗୋଟେ ରୋ ରେ ବା କଲମରେ ଯେତେଟା ଏଲିମେଣ୍ଟ ମିଶିକି ଥିବ, ଏଡ୍ ହେଇକି ଥିବ, ଯେତେଟା ଏଲିମେଣ୍ଟ ଏଡ୍ ହେଇକି ଥିବ ସେତେଟା ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଆମେ ଏକ୍ସପ୍ରେସ କରିପାରିବା। ସପୋଜ ମୁଁ କହିଲି ଏଠି ଟୁ ପ୍ଲସ ଆଲଫା, ଥ୍ରୀ ପ୍ଲସ ବିଟା, ଫୋର୍ ପ୍ଲସ ଗାମା, ଏକ୍ସ ୱାଇ ଜେଡ୍, ଫାଇଭ ସିକ୍ସ ସେଭେନ ଅଛି। ଏଇଟା ବର୍ତ୍ତମାନ ଗୋଟେ ରୋ ଅଛି ଦିଟା ଏଲିମେଣ୍ଟ ମିଶିକି, ଦିଟା ଏଲିମେଣ୍ଟ ମିଶିକି ଅଛି ମାନେ ଆକୁ ଦିଟା ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଏକ୍ସପ୍ରେସ କରିପାରିବା। ଏହା ହବ ଟୁ ଥ୍ରୀ ଫୋର ଏକ୍ସ ୱାଇ ଜେଡ୍, ଏଠି ଲେଖିଲି ଫାଇଭ ସିକ୍ସ ସେଭେନ, ପ୍ଲସ ଲେଖିପାରିବି, ପ୍ଲସ ଲେଖିପାରିବି ଆଲଫା ବିଟା ଗାମା, ଏଠି ଲେଖିଲି ଏକ୍ସ ୱାଇ ଜେଡ୍, ଏଠି ଲେଖିଲି ଫାଇଭ ସିକ୍ସ ସେଭେନ, ବୁଝିଗଲା କ'ଣ କହିଲି? ତାହେଲେ ଏଇଟା ଦିଟା ଏଲିମେଣ୍ଟ ଏଡ୍ ହେଇକି ଅଛି, ଦିଟା ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ କଲେ ଫାଷ୍ଟ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଆଉ ସେକେଣ୍ଡ ର ଥାର୍ଡ ର, ପ୍ଲସ ସେକେଣ୍ଡ ଏଲିମେଣ୍ଟ ସେକେଣ୍ଡ ର ଥାର୍ଡ ର, ଦିଟା ହେଇଗଲା। ତେଣୁ ଟୁ ଥ୍ରୀ ଫୋର କୁ ନେଲି ଆଗେ ଆଉ ଏ ଦିଟା ସମାନ ରହିଲା, ସେଭଳି ଆଲଫା ବିଟା କାମକୁ ନେଇ କଲି, ସେଭଳି ହେଲା। ତାହେଲେ ସେ କହିଲା ଯଦି ଗୋଟେ ରୋ ରେ ବା କଲମ ରେ ଯେତେଟା ଏଲିମେଣ୍ଟ ମିଶିକି ଥିବ ସେତେଟା ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଆମେ କରିପାରିବା। ଏବଂ କହିଥିଲି ଯଦି ଏଠି ଦିଟା, ଏଠି ସବୁର ଦିଟା, ଏଠି ଦିଟା, ଏଠି ଦିଟା ଥାନ୍ତା, ଦୁଇ ଇଣ୍ଟୁ ଦୁଇ ଇଣ୍ଟୁ ଦୁଇ ଆଠଟା ହେଇପାରିଥାନ୍ତା। ଇଏ ଗଲା ତମର ଯଦି ଗୋଟେ ରୋ କିମ୍ବା କଲମ ରେ ଏଲିମେଣ୍ଟ ସବୁ ଏଡ୍ ହେଇକି ଥିବ ତାହେଲେ ସେତେଟା ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଆମେ ଏକ୍ସପ୍ରେସ କରିପାରିବା। ନେକ୍ସଟ ହେଲା ଯଦି ଗୋଟେ ରୋ ରେ ସବୁ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଜିରୋ ଥିବ, ଯଦି ଗୋଟେ ରୋ ରେ ସବୁ ଏଲିମେଣ୍ଟ ଜିରୋ ଥିବ ତାହେଲେ ଡିଟରମିନେଣ୍ଟ ଭାଲ୍ୟୁ ଜିରୋ ଆସିବ, ରୋ ରେ ବା କଲମ ରେ, ଯେକୌଣସି ଗୋଟେ ରୋ କଲମ ରେ, କିନ୍ତୁ ଏଇଭଳି ନୁହେଁ, ଏଇଭଳି ନୁହେଁ, ଏଇଟା ଆସିଲେ ଯେ ଜିରୋ ହବ, ଏଇଟା ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଜିରୋ। ଏଇଟା ଧର ଏ ବି ଏଠି ରଖିଲି ସି ବି ଇ ଏ, ଏଠି ଅଛି ଜିରୋ, ଏଇ କଣ୍ଡିସନରେ ସେ କହୁନାହିଁ, ଏଇ କଣ୍ଡିସନରେ ଅଲଗା ଭାଲ୍ୟୁ ଆସିବ। ତେଣୁ ସେ କହୁଛି କ'ଣ
ना जदि गुटे रो रे गुटे रो रे बा कलम रे बा जे कोन जीरो बा कलम रे जदि तीनटा जाग जीरो होइता है ताहले डिटरमिनेंट वैल्यू जीरो हो। नेक्स्ट आसला जदि वेरी इंपोर्टेंट प्रॉपर्टी जेटा जे कोन जीरो को सपोज आमे कह बा एटा 2 एटी 1 अछि एटी अछि 3 एटी 2 अछि हला वर्तमान आमे चाहौ छे एटा को जीरो करि पारिबा केमिति करि पारिबा लक्ष्य कर ना एथेरे 2 मल्टीप्लाई करी एथेरे सबट्रैक्ट करी पारि तनो जे कोनसी रो को हमें ई प्रॉपर्टीज ता भलो से जे कोनसी रो को हमें कोन करी पारि बा चेंज करी पारि बा के टाइम्स आर जे जे कोनसी रो रे के टाइम्स मल्टीप्लाई करी कि के उटे फैक्टर मल्टीप्लाई करी आ उटे रो सते ऐड करी पारि बा सबट्रैक्ट करी पारि बा। देखो एटी किछि पिला तमे कोन करछो ना एटी लिखि दउ छ आर आई इक्वल टू आर आई प्लस के ई भली नाही प्रॉपर्टी जेटा भूल प्रॉपर्टीज एभली किछ नै कांस्टेंट का सहित ऐड करिया से हम से कहू छी कोनोसी गुटे रो रे कांस्टेंट क्वांटिटी मल्टीप्लाई करी कि आ गुटे रो सहित ऐड करी परिबा सबट्रैक्ट करी परिबा एवं फर्स्ट कथा ला जोटा को चेंज करिया को जीव सेइटा ही आगे लिखिबो त माने आप टू को रिप्लेस करिया को जाउ छ आप टू एठी प्लस माइनस तमर जहा दरकार लिखि परिबो एवं एठी आर जे लिखि परिबो एठी के लिखली बुझियाला कोनो वेरी इंपोर्टेंट कथा जे आर टू को रिप्लेस कल आगे आर टू लिखा जीव एठी किछ चेंज है नहीं एठी किछ चेंज है नहीं एटा को लिखले ए आर टू टा चेंज है छि टोटल ऊपर आर टू प्लस माइनस आउट रो सहित गुणी दी मुझे अलग खाली कांस्टेंट एमिति नहीं किछ ये दला नेक्स्ट प्रॉपर्टीज आसेला जे कोन जदि हमें कोन करबा ना जे कौन सी गुटे रो रो एलिमेंट्स नबा आ गुटे रो रो को फैक्टर ना सही रो रो कोरेस्पोंडिंग को फैक्टर्स नो ए1 ऑन सी11 सम ऑफ द प्रोडक्ट्स ऑफ एलिमेंट्स ऑफ ए रो एंड इट्स को फैक्टर इज इक्वल टू डिटरमिनेंट वैल्यू जदी कौन से गुटे मैट्रिक्स रो डिटरमिनेंट वैल्यू को डेल्टा लिखा जाए ताहले से कहउछि जे कौन सी गुटे रो सही रो रो को फैक्टर रो सम ऑफ द प्रोडक्ट जति के आसला सेटा का सहित समान डेल्टा सहित समान बुझेला सेटा कोन डेल्टा सहित समान तेनो सम ऑफ द को एटा जदी समान थिबो डेल्टा जदी समान न थिबो ए 1 2 सी 1 2 ए 1 3 सी 1 3 एटा हला डेल्टा जदी अलगा आसी गला जे कोनसी गुटे रो एनी अदर रो को फैक्टर एनी अदर रो को फैक्टर जदी निए ताहाले समानकर डिटरमिनेंट वैल्यू 0 होई जीवो प्रूव करी अर्थ देखै देली ताले समान थिले डेल्टा डिटरमिनेंट वैल्यू जदि असमान थिबो ताले ला डिटरमिनेंट वैल्यू 0 जदि एटा उडे स्क्वायर मैट्रिक्स त नै लेबो नि जदि एटा उडे स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स ऑफ ऑड ऑर्डर आसे थिबो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स ऑफ ऑड ऑर्डर थिबो तार डिटरमिनेंट वैल्यू 0 स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स ऑफ ऑड ऑर्डर आ जदि इवन ऑर्डर थिबो परफेक्ट स्क्वायर हबो मन करा जाव एटा ला 0 2 माइनस 2 0 एटा उडे स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स स्क्यूस एभित्रडा स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स ऑफ ऑड इवन ऑर्डर माने सेकंड ऑर्डर अस आ जदी डिटरमिनेंट वैल्यू आर करिवा ताले 0 प्लस 4 दैट इज 2 रो स्क्वायर जे कोनो से वेला माने बा से वेले हम जदी उडे थर्ड ऑर्डर न बा लके कर 0 2 3 0 0 4 एठी हला माइनस 3 माइनस 4 0 एटा उडे स्क्यू सिमेट्रिक ऑफ ऑड ऑर्डर अस स्क्यू सिमेट्रिक ऑफ ऑड ऑर्डर अछि आर रिटर्न वैल्यू सब बळे 0 हबो से को जे आ त लखे कर केम दे हो जे एठी जदी मनाले -2 नली एटा त 0 अछि -2 कटेला एठी कटे एठी रो कटेला ये 0 याला प्लस 12 माइनस माइनस प्लस याला तापर प्लस 3 नली प्लस 3 नली लखे कर 8 8 खाली याला याला लखे कर 0 याला 0 माने आमर तो दरकार थेला त एटा ला ऑड ऑर्डर अछि आ स्क्यू सिमेट्रिक देख स्क्यू सिमेट्रिक एटा 0 हबो एटा रेटा नेगेटिव हबो ताको कोन स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स ऑड ऑर्डर मान थर्ड ऑर्डर रिटर्न हलो सबले 0 ताले एटी इवन ऑर्डर थिले असला कोन परफेक्ट स्क्वायर हला जदि ऑड ऑर्डर थिबो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स 0 हला आ जतला असला सिमेट्रिक मैट्रिक्स तार किसी समते नाही जे फॉर्मूला किसी नहीं सेटी उड़े खाली कोई दिली एबीसी जे जदी थिला सेटी उड़े डायरेक्ट फॉर्मूला रूम लेके दिली। नेक्स्ट आसला हमर फैक्टर थ्योरम वेरी इंपोर्टेंट है फैक्टर थ्योरम जे कोन से उड़े फंक्शन आकार अछि
आम कहला आकार मन करदी आम कौन करवा यहाँ डेल्टा यहाँ मुझे कहली डेल्टा एक्स डिटरमिनेट एक्स आकार अच्छी बुझेगा कौन यहाँ जहाँ बाहर आंसर एक्स आकार बाहर जदि मुझे एक्स बदल पकेली डेलेटा जीरो पाइल इम्प्लाइज एक्स माइनस ए इज ए फैक्टर ऑफ डेल्टा बुझीपाल कौन कहली डेल्टा एक्स माने डिटरमिनेट आंसर डेल्टा आकार एक्स आकार आसला बर्तमान एक्स जगह ए पकेली एक्स जगह ए पकेली पकेला डिटरमिनेट हल जीरो आसला देन से कहि एक्स माइनस एटा फैक्टर हम कहार ना डिटरमिनेट रुझेगा एक्स माइनस एटा फैक्टर अच्छी बेले बेले दिए एक्स इक्वाल टू वन सल्यूसन वन पकईदे जीरो देखा ये फैक्टर थ्योरम ये जो आसला बर्तमान लक्ष्य कर डिटरमिनेट थ्योरी रे मु आलोचना करदेली जहाँ सब प्रॉपर्टीज पढ़ी बर्तमान आसला जे डिटरमिनेट राम कौन ना एरिया ऑफ ट्रायंगल बाहर कर एप्लीकेशन ऑफ डिटरमिनेट एरिया ऑफ ट्रायंगल बाहर कर जे कोटी क्रॉस प्रोडक्ट थिला वेक्टर रे ताकु बाहर कर तेणु एरिया ऑफ ट्रायंगल क्रॉस प्रोडक्ट ये गुड़ा जगह डिटरमिनेट रो वैल्यू बाहर कर पारिबा वर्तमान क्वेश्चन आसला आकु यूज केमिति करिबा ता पूर्वर मु आउ टिके कहि दिए जे प्रोडक्ट ऑफ डिटरमिनेंट्स लेख समस्ते प्रोडक्ट ऑफ डिटरमिनेंट्स प्रोडक्ट ऑफ डिटरमिनेंट्स जदि ए और बी दीटा स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ सेम ऑर्डर हुए इफ ए एंड बी इफ ए एंड बी आर स्क्वायर मैट्रिसेस ऑफ सेम ऑर्डर देन देन डिटरमिनेंट वैल्यूटा ए डिटरमिनेंट बी डिटरमिनेंट सहित सन तले से कोसी ए आ बी स्क्वायर मैट्रिक्स ऑफ सेम ऑर्डर धर 2 बाय 2 सेटा भी 2 बाय 2 एटा 3 बाय 3 3 बाय 3 सेई कंडीशन ले कोसी ए बी रो डिटरमिनेंट वैल्यू का से तो समान ना ए रो डिटरमिनेंट वैल्यू बी रो डिटरमिनेंट से तो समान देखो अलगाडे नहीं खाली डिटरमिनेंट रो छि आकु हमें मल्टीप्लाई करिके कहले एटा वर्तमान लिखि परबा ए रो डिटरमिनेंट वैल्यू जा ए ट्रांसपोज रो डिटरमिनेंट वैल्यू सेया कहि परबा एगन कहि परबा ए * बी ट्रांसपोज रो डिटरमिनेंट वैल्यू भी कहि परबा एवं कही परिवा ए ट्रांसपोज बी ट्रांसपोज रो डिटरमिनेंट वैल्यू जहाँ कल किसी असुविधा नहीं दैट्स व्हाई आम बर्तमान जो मल्टीप्लाई करवा दीटा डिटरमिनेंट बर्तमान थी जीक आसो ए डिटरमिनेंट सहित जेहेतु सामान हम आम आपको मल्टीप्लिकेसन को चारिटा मेथड रे करा ए जो दीटा ये मल्टीप्लिकेसन टा कर दीटा डिटरमिनेंट को मल्टीप्लिकेसन करवा चारिटा मेथड रे फर्स्ट आसला रो बाय कलम मुझे गोटे मेथड जो कराइला मैट्रिक्स ओनली थिला रो बाय कलम रे मल्टीप्लिकेशन एठी भी से करिवा को चेष्टा करिवो नेक्स्ट आसला रो बाय रो रो बाय कलम रो बाय रो तीन नंबर आसला कलम बाय कलम नेक्स्ट आसला कलम बाय रो गोटे कर जो मेथड रो बाय रो कर रो बाय कलम कर दीटा इज रो बाय कलम आम जेहे मैट्रिक्स करवा देख आम कमी कर प्रोडक्ट करवा दीटा को मल्टीप्लाई करवा बर्तमान सपोज ये दीटा अच्छी ए वन बी वन ए टू बी टू एनदर नाली मु एक्स वन एक्स टू वाई वन वाई टू ये दुटा को हमें मल्टीप्लाई करके लिखिबा से रो बाय कलम करूछि जेहेतु मैट्रिक्स टा तमे इक्वेटेड अछ रो बाय कलम से मेथड रे हमें यूज करिबा रो बाय कलम यूज करिबा तले फर्स्ट रो फर्स्ट कलम फर्स्ट रो फर्स्ट कलम तले कोन हबो को ए वन एक्स वन प्लस बी वन वाई वन ए वन एक्स वन प्लस बी वन वाई वन नेक्स्ट आस फर्स्ट रो सेकंड कलम फर्स्ट रो सेकंड कलम ए वन एक्स टू प्लस बी वन वाई टू फर्स्ट रो फर्स्ट कलम देन फर्स्ट रो सेकंड कलम देन सेकंड रो फर्स्ट कलम ए टू एक्स वन
प्लस बी टू वाई वन सेकेंड रो सेकेंड कलम ए टू एक्स टू प्लस बी टू वाई टू तले से कहला ए दुटा को जदि आम कौन करवा ना इटा को ब्रेक करवा इटा भी आसी पारिब तेणु ए दुटार प्रडक्ट ए करवा तमें प्रूफटा एडूची यहीटा को ब्रेक करके कराई जेहेतु ये अच्छी एलिमेंट्स आम आपको ब्रेक करी से कहे यू ब्रेक कर सारा यूज कर ब्रेक करें ये प्रूफ कर पारा जस्ट तुम जदि कोर्स ना प्रडक्ट अफ डिटरमिनेंस कि आम यूज करवा करें प्रोब्लेम करने सुविधा हम तेनालीराम मन रख प्रडक्ट अफ डिटरमिनेंस जस्ट रो बाय कलम जहाँ से गोटे एग्जांपल आम नहीं पार एग्जांपल गोटे ना टू थ्री फोर फाइव डिटरमिनेंट वैल्यू आउ गए ना सिक्स थ्री सेवेन माइनस वन डिटरमिनेंट वैल्यू देखा भेरीफाए कर ठीक हो ना टू इंटू सिक्स ट्वेल्व प्लस ट्वेंटी वन ट्वेल्व प्लस ट्वेंटी वन नेक्स्ट आसला जे टू सिक्स माइनस थ्री नेक्स्ट आसला ट्वेंटी फोर प्लस थर्टी फाइव नेक्स्ट आसला ट्वेल्व माइनस फाइव ये जहाँ आस तेतीस आसला तीन आसला पाँच चार नौ तीन दुई पाँच सात एति आसला बर्तमान यही भैल्यूटा को आम बाहर करवा तेतीस इंटू सेवेन माइनस फिफ्टी नाइन इंटू थ्री तेल ये आसला दुईश दस ये सतस्तरी एगार सतला चारि एठी आसला एगार सतला कैलकुलेशन कर एगार सतला चारि ये रहा दुई सत रु बार सतला पाँच छः सत चौवन आसला तेठी आज लक्ष्य कर यहाँ एल एच एस रो अच्छी ये दस माइनस बार इंटु ये माइनस छ ये माइनस एक माइनस टू ये माइनस एक सतैश दैट मीन चौवन से भी चौवन आसला आगे प्रडक्ट कर देकी करें से आसूस इंडिविजुआल काढ़ आसे कहि ए डिटरमिनेंट होगा ए रिटरमिनेंट हूँ बी रिटरमिनेंट हूँ बट दीटार स्क्वायर मैट्रिक्स सेम अर्डर होते प्रडक्ट पसिबल है ए रिटरमिनेंट वैल्यू इक्वल टू ए रिटरमिनेंट वैल्यू इन टू बी रिटरमिनेंट वैल्यू ये प्रोडक्ट ऑफ डिटरमिनेंट्स प्रोडक्ट ऑफ डिटरमिनेंट्स आम पढ़ले दीटा डिटरमिनेंट को जदि आम मल्टीप्लाई करवा इंडिविजुअल प्रोडक्ट सहित सामान तले इंडिविजुअल बार कर मल्टीप्लाई करते हम बर्तमान आम कथा आसला डिटरमिनेंट जो प्रॉपर्टीज पढ़ले कौन एक्चुअली करवा जो वर्तमान टेक्निक कहि से टेक्निक चैप्टर प्रॉब्लम हम ना प्रथम कथा है विदाउट एक्सपांडिंग एक्सपांड न करी सब बड़े प्रूफ करिबा प्रथम कथा ये चैप्टर हला विदाउट एक्सपांडिंग हमें प्रॉब्लम को सॉल्व करिबा विदाउट एक्सपांडिंग सॉल्व कहियो प्रूफ दा भले ताले प्रथम कथा विदाउट एक्सपांडिंग केमिति करिबा फर्स्ट स्टेप आसला एनीहा गोटे रो रे बा गोटे कलम रे तीनटा एलिमेंट इक्वल आनिबा बुझेगा फर्स्ट कंडीशन आसला ऑल द एलिमेंट्स ऑफ ए रो और कलम शुड बी आइडेंटिकल एनी हाउ आम प्रॉपर्टीज यूज करके तले गोटे रो बा कलम रे आम आइडेंटिकल एलिमेंट्स आने एलिमेंट्स एगुडा सब स्टेप केमिति करबा को पड़ो एलिमेंट्स ऑफ ए रो और कलम मस्ट बी
आइडेंटिकल माने आइडेंटिकल हमें करबा प्रॉपर्टीज यूज करके आइडेंटिकल करबा प्रॉब्लम को जे फर्स्ट स्टेप लाया नेक्स्ट स्टेप रे कॉमन नबा नेक्स्ट स्टेप कोन कॉमन नबा गोटे रो रु बा कॉलम जो आइडेंटिकल एलिमेंट आसला इक्वल एलिमेंट्स आसला कॉमन नै जो कारण रिटर्न रे गोटे रो रु बा कॉलम रु कॉमन हला तीन नंबर हला मेक एनी टू एलिमेंट जीरो मेक एनी टू एलिमेंट्स जीरो दीटा एलिमेंट्स को गोटे रो कि कॉलम रे कोन करे कॉमन नै हला तीनटा वन आसला तीनटा वन न दीटा सबट्रैक्ट कर देला जीरो हो जीरो ए हला कथा चार नंबर रे आसला जस्ट एक्सपांड करिबा देन एक्सपांड बुझियाला एटा लेखिबा दरकार नाही बुझिबा दरकार जे कोन स्टेप अनुसार करिया प्रथमे बे चिंता करिबा प्रथमे चिंता करिबा सब गुटे रो रे बा कॉलम रे आइडेंटिकल लांगा पई सेकंडली चिंता करिबा कॉमन जे हासला कॉमन नै जिबा थर्ड चिंता करिबा तीनटा जों कॉमन नै आला पर 1 थिबो दीटा को जीरो करिबा पर दुटा कोन एक्सपांड करिबा कारण दीटा जो जीरो गोटे थर्ड अर्डर अच्छे सेकेंड अर्डर बुझीगला या प्रोसीजर मैक्सिमम प्रॉब्लम प्रोसीजर जीवा को पड़ो बुझीगला नेक्स्ट आसला कौन ना जे जदि देखिले तीन टा एलिमेंट तीन टा गोटे रो रे बा कॉलम रे तीन टा एलिमेंट आइडेंटिकल आसु नाही सही कंडीशन ले कौन करबा मैक्सिमम नंबर ऑफ जीरो चेष्टा करिबा करिया पई रो वाइज और कॉलम वाइज आइदर तीनटा रो रे मैक्सिमम नंबर ऑफ जीरो आनिया पई चेष्टा करिया बा कॉलम वाइज रे करिबा सो दैट सब प्रॉब्लम इजीली हबो एक विदाउट एक्सपांडिंग ए चैप्टर माने हला आमे विदाउट एक्सपांडिंग करिबा का भा जगह रे 5% 2% केसेस रे आसीबो जेटा कि एक्सपांड करि करिबा ये हला तार टेक्निक मन इच्छा कले हबो नै जेमिति एलिमेंटरी ट्रांसफॉर्मेशन लथिला ठीक से भाई ये गोटे टेक्निकली सल्व करा पड़ो ना हम ना क्वेश्चन तेणु सब बड़े विदाउट एक्सपांडिंग यूज करवा बर्तमान यह आसला जे आम प्रोब्लेम किसी करुच्ची केमी आम करवा सपोज कहला से विदाउट एक्सपांडिंग फाइंड द वैल्यू ऑफ सपोज ये देली 11 12 13 रियली 12 13 14 এটা লিখলে 13 14 15 উইদাউট এক্সপ্যান্ড না করি আর ভ্যালু বার করিবা তো লক্ষ্য কর এটি মু কোন ইউজ করুছি আর কো সলভ করুছি সলিউশন প্রসিডিউরে জিবা আর ভ্যালু বার করিবা দ্যাট মিন্স 11 12 13 12 13 14 এটি আছে 13 13 14 15 प्रथम कथा जो प्रॉपर्टीज यूज करिवो राइट साइड रे निहाते लिखिया पड़िवो जो प्रॉपर्टीज यूज करिवो आगे लिखि पारिवो बा राइट साइड रे लिखि पारिवो त मु कोन करू छ लख कर 11 12 13 रहला एटी लिखिले 12 लेख रो 1 रो 2 टा को सबट्रैक्ट रो 2 टा को कोन करले मु लिखिले रो 2 इज रिप्लेस्ड बाय रो 2 माइनस रो 1 रो 2 टा को वर्तमान रिप्लेस कर देले रो 2 माइनस रो 1 सो दैट हे गला देखो कहता है ला 1 1 1 अगेन रो 3 को रिप्लेस कर ले रो 3 माइनस रो 2 रो 3 माइनस रो 2 हला ताले कहता है ला देखो रो 3 टा रो 3 माइनस रो 2 गुटे टाइम रे एटे टाइम रे रो 3 को रो 2 रो 2 को रो 3 करी होबनी बोल रो 2 रो 3 आर 1 को रो 3 टा रो 2 टा को यूज कर ले रो 2 माइनस रो 1 रो 1 को यूज कर ली रो 2 चेंज कर ली एवं रो 3 टा को चेंज कर ली रो 2 यूज करी रो 2 टा कहबो रो 2 माइनस रो 3 रो 3 टा पुणी कहबो रो 3 माइनस रो 2 करी परिबो नाही वेरी इंपोर्टेंट कथा हला थर्ड ऑर्डर डिटरमिनेंट जदि अछि एट ए टाइम तमे दुई थरो प्रॉपर्टी यूज करी परिबो वेरी इंपोर्टेंट कांसेप्ट जदि एनथ ऑर्डर अछि जते ऑर्डर अछि गुटे डिटरमिनेंट जानि छ 2/2 3/3 हबो जेते थर ऑर्डर तार थिबो जेते ऑर्डर थिबो सेथरु गोटे कम प्रॉपर्टीज एट ए टाइम माने दीटा थर्ड ऑर्डर थिला दीटा प्रॉपर्टीज एट ए टाइम यूज करले तीन थर एट ए टाइम यूज करि होबो नाही एगेन ता नोटि कोन लिखबा 13 रो 12 गला 1 14 रो 13 गला 1 एठी 1 ता पर स्टेप पर कोन लिखले 0 काहे के लिखले ना दीटा रो रो जदी एलिमेंट्स आइडेंटिकल आसे गला ताले डिटरमिनेंट वैल्यू 0 एठी कोन हला रो 2 इक्वल टू रो 3
रो टू इक्वल टू रो थ्री आइडेंटिकल रो टू सहित रो थ्री आइडेंटिकल प्रॉपर्टीज पकड़ी आउ एक्सपांड कली ना then without expanding then that means using properties of determinants evaluate mujhela next time kisi problem kariba ei sab related asibo je problem ko kisi kare kahi jiba elements wise bhalo bhalo problem sab achi elements wise ame problem kisi kariba without expanding so problems of achi question likho ji question if x plus y plus z equal to 0 then show that then show that if x plus y plus z equal to 0 then show that 1 1 1 1 1 1 x y z x q y q z q is equal to 0 sekala if x plus y plus z are 0 hobo then show that 1 1 1 x y z x q y q z q also 0 hobo तले ऑलरेडी देखो ई जो क्वेश्चन ले एतिक इक्वल टू 0 प्रूव करिया गिवन डाटा ला x + y + z 0 तले वर्तमान सॉल्यूशन ले कोन लिखिबो जहां डाटा दे दी लिखि दलो x + y + z 0 तार एलएचएस अन नबा 1 1 1 x y z x q y q z q देखो आ तळ तळ तम लिखिबा तळ तळ लिखिबो मु बोर्ड रे राइट साइड को लिखु छी तळ को लिखले देखा जीव नै से जे मु राइट साइड को लिखले कि जाउ छी आ पर स्टेप रे तळ को लिखिबो इक्वल लिख देखो एटे ऑलरेडी गुटे रो रे तीनटा आइडेंटिटी एलिमेंट अछि इक्वल अछि त हम हमको आ किछिटा अधिक प्रॉपर्टीज दरकार नै किछि कम रे हि जीव त फर्स्ट हमर थेला कोन ना फर्स्ट देखिबा गुटे रो रे बा कॉलम रे तीनटा एलिमेंट समान आनी ऑलरेडी अछि ठीक अछि जेहेतु अच्छी तीन टाइप इक्वाल तेन ओनली आम कौन करा जब इक्वाल हो गला तो कमन नहीं जो वन अलरेडी अच्छी जदि वन अच्छी दीटा को जीरो करवा कौन करवा दीटा तीन टा वन अच्छी दीटा को जीरो कारण तुमको एट ए टाइम दीटा प्रॉपर्टी यूज कर वन लो वन गला जीरो मुझे सब्ट्रैक्ट कल कलम कल वन लो वन गला जीरो जीरो लिखे वन बुझेगा फर्स्ट कॉलम रो सेकंड कॉलम को सबट्रैक्ट कर देली कॉलम 1 इज रिप्लेस्ड बाय कॉलम 1 माइनस कॉलम 2 इज रिप्लेस्ड बाय कॉलम 2 माइनस कॉलम 3 बुझेला कॉलम 1 रो कॉलम 2 सबट्रैक्ट करली कॉलम 2 कॉलम 1 रो कॉलम 2 की यूज करके सबट्रैक्ट करिस माने ठीक एटा को सबट्रैक्ट कर देली सेटा को सबट्रैक्ट तने 1 मल्टीप्लाई करी सबट्रैक्ट कर देली तले एठी 1 1 गला तने सेम टाइम रेडी x - y एठी हला y - z एठी हला z एठी हला x क्यू माइनस y क्यू एठी हला y क्यू माइनस z क्यू एठी हला z क्यू बुझिबालो समस्त देखो फर्स्ट हमर कोन उद्देश्य थिला ना गोटे रो रे बा कॉलम रे इक्वल एलिमेंट आनिबा तापर कॉमन नै जिबा जेहेतु 1 ऑलरेडी अछि आ कॉमन नबा किछ आवश्यक नै तापर तीनटा 1 आसेला पर दीटा को सबट्रैक्ट कर दन जीरो एटा रो एटा सबट्रैक्ट कर जीरो एटा रो एटा सबट्रैक्ट तमे एतरो करि परबे एतरो करि परबे किछ असुविधा नै तले फर्स्ट रो रो मु करले सेकंड रो रो करले फर्स्ट कॉलम को रिप्लेस करली कॉलम 1 माइनस कॉलम 2 को रिप्लेस करली कॉलम 2 माइनस कॉलम 3 वर्तमान देखो एई कॉलम 1 और कॉलम 2 रो कॉमन चली जाउ छे टेकिंग कॉमन x - y i - z फ्रॉम कॉलम 1 एंड कॉलम 2 रेस्पेक्टिवली यदि कॉलम 1 कॉलम 2 रो x - y आउ y - z को कॉमन नहीं जाए x - y एटी कॉमन नली एटी y - z कॉमन नली तने रहिला केते लखे कर 0 1 एटी x माइनस y कॉमन जाय छी x स्क्वायर प्लस y स्क्वायर प्लस xy a q माइनस b को ब्रेक करले x माइनस y कॉमन आला a स्क्वायर पर b स्क्वायर प्लस ab एठी रहला 0 एठी रहला 1 एठी से बोले लगा करो y स्क्वायर प्लस z स्क्वायर प्लस yz a q माइनस b को a माइनस b कॉमन आला a स्क्वायर पर b स्क्वायर प्लस ab नेक्स्ट 1 z z q रहला मु कॉलम 1 कॉलम 2 रो कॉमन नै गेले x माइनस y आउ y माइनस एठो कॉमन नली एठो कॉमन नली एदिटा लिखिल त लखा कर वर्तमान त मु कहि देले 2टा 0 ऑलरेडी आसी आला आउ रहला के 1
एटा को जस्ट कौन करिबा जेहेतु एटा जीरो हे गला एटा को जतार एक्सपांड हम करिया एटा जीरो माने कटि गला सब खाली 1 माने सेकंड ऑर्डर हे गला थर्ड ऑर्डर सेकंड ऑर्डर हे गला एक्सपांड आउ करू ना जस्ट लिखिलु तने आ पर स्टेप रो देख कौन लिखिले मु आ पर स्टेप रो या लिखिले जे x माइनस y आसी जे ऑलरेडी आउ आसी जे कोन ना y माइनस z भी आसी जाय छी आसी छी नेक्स्ट मो एठे लिखले कोन एटा को एक्सपांड करली एति किन रति कि माइनस एति किन रति 1 को नली प्लस माइनस प्लस 1 नली 1 नले एई कॉलम ए रो कटला एति किन माइनस एति किन रति कि तले केते रहला को y स्क्वायर प्लस z स्क्वायर प्लस yz 1 इनटू एति कि माइनस ये सब होई जो माइनस x स्क्वायर माइनस y स्क्वायर माइनस xy बुझेला नेक्स्ट हम दा कोटि के कैलकुलेशन करबा x माइनस y y माइनस z सेटे लख्य कर केते आउन आसु छी किछि कटि जाउ छी y स्क्वायर कटु छी आ z स्क्वायर माइनस x स्क्वायर आसेला yz आ x स्क्वायर y कॉमन नली z माइनस x आसेला वर्तमान ई टोटल कॉमन कते आसेला लख्य कर जहा प्रॉपर्टी यूज करथले लिखिले x माइनस y y माइनस z एठे लख्य कर एटा रो z माइनस x कॉमन चली गला एठे रहला केते z प्लस x प्लस y तले एटा भी हमें फैक्टराइज करले प्रथमे जो क्वेश्चन दा राइट साइड रे लिखा जायतला 1 1 1 x y z x cube y cube z cube ताको जदी फैक्टराइजेशन आगे करि देले ए तेति के आसेला देन गिवन डाटा सी एटा 0 सो इक्वल टू 0 सिंस एटे लिखला x प्लस y प्लस z इक्वल टू 0 बुझेला जेतो एटा रे वैल्यू 0 आला देई छी ऑलरेडी गिवन डाटा देई छी 0 ताले एटा 0 पके देली 0 आला ताले ठी हमें भी दीटा क्वेश्चन पाइले जदी देई न थांदा वैल्यू से कोई थांदा फैक्टराइज करो ताले ठीक ही थांदा जदी कोई थांदा जे कोन ना आई थिंक प्रूव करिया पे ता वैल्यू बढ़िया आला 0 आला ये ला क्वेश्चन एग्जांपल गोटे गली नेक्स्ट एग्जांपल करू छी एतरे गुडाय प्रॉब्लम करिया को पडिबा डिटरमिनेंट्स रे प्रूव दैट a माइनस 1 इज ए फैक्टर ऑफ द डिटरमिनेंट a प्लस 1 2 3 3 a प्लस 2 4 4 4 a प्लस 3 प्रूफ करिया पई क्वेश्चन ल देला प्रूफ दैट a माइनस 1 इज ए फैक्टर ऑफ द गिवन डिटरमिनेंट जो डिटरमिनेंट दे आइ छैटा फैक्टर ऑफ बोली कहिला तले सॉल्यूशन ल तमे कोन लिखिबो जो डिटरमिनेंट दिया जाय छी त ए प्लस हमहु कोन प्रूफ करिया रछि ना a माइनस 1 टा आर फैक्टर वी हैव टू प्रूव a माइनस 1 इज ए फैक्टर ऑफ द डिटरमिनेंट तले आमे कोन नबा a प्लस 1 2 3 एटे 3 a प्लस 2 4 4 4 a प्लस 3 ऑलरेडी दे छि सेटा हमें लिखले जदी a माइनस 1 टा फैक्टर हुए जे कोन से उठे फैक्टर हुए आइदर पॉलीनोमियल हे पारे डिटरमिनेंट हे पारे त हमने डिटरमिनेंट को मल्टीप्लाई करि सरला परे एक्सपांड करि सरला परे एया करसि जदी a माइनस 1 टा तार फैक्टर हो त हमने a रो वैल्यू a माइनस 1 टा 0 करले तार फैक्टर जदी आला तने रूट्स की है बा 0 की है ना a गुड 1 माने a रो वैल्यू हमें 1 पकेबा पुट करबा या स्टेप पर लिखिबो पुट a इक्वल टू 1 इन द गिवन डिटरमिनेंट इन द गिवन डिटरमिनेंट कोन लिखिबो ए क्वेश्चन लिखिलो एटा जे हेतु फैक्टर हो एटा को 0 करलो ए रो वैल्यू 1 हला सेटा पुट कर दबो गिवन डिटरमिनेंट रे तले कोन आसेला को ए रो वैल्यू 1 ही पुट कर दियो 1 को कहले 1 प्लस 1 आय हला 2 2 3 नेक्स्ट आसेला 3 3 4 नेक्स्ट आसेला 3 3 4 नेक्स्ट आसेला 4 4 4 4 4 4 बुझेला त लख्य कर आ रो डिटरमिनेंट वैल्यू 0 ही गला आर डिटरमिनेंट वैल्यू 0 हो गला कहीं गला
ना आर डिटरमिनेंट वैल्यू 0 काहे केला ना 2 3 4 2 3 4 फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम आइडेंटिकल बुझेला फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम आर आइडेंटिकल सो डिटरमिनेंट वैल्यू 0 सो इप्लाइज कौन लिखिबा सो ए माइनस 1 इज ए फैक्टर ए माइनस 1 इज ए फैक्टर ऑफ द गिवन डिटरमिनेंट ऑफ द गिवन डिटरमिनेंट जो डिटरमिनेंट दिया जायतिला तार एटा फैक्टर हबो ता माने ए माइनस 1 ता जदि फैक्टर हबो ताले ए वैल्यू 1 पके दबो डिटरमिनेंट रे एवं प्रूफ कर दबो 0 सो दैट ए माइनस 1 ता फैक्टर तार हेगला ये फैक्टर थ्योरम को यूज करिक जो हम करिले नेक्स्ट क्वेश्चन को हमें जीवा नेक्स्ट क्वेश्चन को हमें जीवा प्रूव विदाउट एक्सपांडिंग दैट दीटा वीडियो से ठीक गोटे बी सी ए स्क्वायर बी सी ए बी बी स्क्वायर ए बी सी सी स्क्वायर साइक्लिक ऑर्डर अछि बी सी ए स्क्वायर सी ए बी बी स्क्वायर ए बी सी सी स्क्वायर इक्वल टू 1 स्क्वायर ए क्यू 1 बी स्क्वायर बी क्यू 1 सी स्क्वायर सी क्यू एतिक हम प्रूव करबा विदाउट एक्सपांडिंग एनो सेकंड बिट आरे गुडा अछि हमें आलोचना करिबा जे सेकंड बिट रे आ गुडा दै छी जे 1 ए स्क्वायर माइनस बी सी 1 बी बी स्क्वायर माइनस सी ए 1 सी सी स्क्वायर माइनस ए बी रो डिटरमिनेंट वैल्यू 0 एते का हमें प्रूव करिबा ताहले फर्स्ट क्वेश्चन को हमें जे एतिक रो एतिक को प्रूव करिबा तनु क्वेश्चन आगे लिखि दे मु डायरेक्ट जाउ छे ठीक आमे प्रूफ करिवा ताले सॉल्यूशन जे त लिखिबो एलएचएस जा दे छे लिखिलो क्वेश्चन लिखि देलो बीसी ए स्क्वायर सी ए बी बी स्क्वायर ए बी सी सी स्क्वायर एटा रो कोन करिवा लक्ष्य कर जोठी देखिबो ए बी बी सी एसी थिबो एटी बी सी अछि सी अछि ए बी अछि जोठी ए बी बी सी सी ए थिबो सेटी स्मॉल ए स्मॉल बी स्मॉल सी आमे जानि छे कोनसे उटे रो रु बा कॉलम रु आमे कॉमन नै परिबा बा जदी मल्टीप्लाई करिया डिवाइड करिबा जतबेले हमर उटे रो रे मन कर डी एक्स अछि हमर एडी 2 दरकार तले 2 मल्टीप्लाई करले डिवाइड करले बुझियाला खाली एक्स अछि हमर 2 टा दरकार तन 2 मल्टीप्लाई करी डिवाइड करली ठीक सही बले वर्तमान लक्ष्य कर हम कोन करू छी फर्स्ट रो रे एटी बीसी अछि एटी सी अछि एटी एबी अछि जोटी एबी बीसी सी थिबो सेटी एबी जोटी अछि सी मल्टीप्लाई करबा जोटी बीसी अछि सेटी ए मल्टीप्लाई करिया जेटी सी अछि बी मल्टीप्लाई करिया फर्स्ट स्टेप रे सेकंड रे बले कोन हो पुनी देखियो एबीसी कॉमन चल जइबो तनु कोन करले ए स्टेप बले को माटी कोन करले ना फर्स्ट रो को रिप्लेस करले कोन ना ए मल्टीप्लाई करले केता हला को एबीसी एटी हला ए स्क्वायर एटी हला ए क्यू एटी ए मल्टीप्लाई करले ता माने एटी ए डिवाइड कर देली से भले एटी लक्ष्य कर कोन करले एबीसी लिखली बी स्क्वायर लिखली बी क्यू लिखली एटी एबीसी लिखली सी स्क्वायर लिखली सी क्यू लिखली ता माने एटा रे मु बीसी अछि फर्स्ट रो रे ए मल्टीप्लाई करली सेकंड रो रे बी मल्टीप्लाई करली थर्ड रो रे सी मल्टीप्लाई करली एवं डिवाइड कर देले बुझियाला तर फर्स्ट रो रे ए मल्टीप्लाई करली सेकंड रो रे बी मल्टीप्लाई करली थर्ड रो रे सी मल्टीप्लाई करली एवं ए बी सी डिवाइड करली तण हो गेला नेक्स्ट देखो रो वाइज मु मल्टीप्लाई करथली कोन ए बी सी वर्तमान फर्स्ट कॉलम रे देखो ए बी सी अछि टेकिंग कॉमन ए बी सी फ्रॉम फर्स्ट कॉलम आ पर स्टेप रे कोन गली ना एबीसी कॉमन नै गली बुझियाला एटी तमे लेखि पारिबो आमे एटी एक्चुअली कोन करी छे ना रो 1 को एक्चुअली रिप्लेस कर छे 1 / a ए रो 1 करी छे आ रो 2 को एमिति लेखि पारिबा 1 / b b ए रो 2 लेखि पारिबा आ रो 3 के लेखि छे 1 / c c रो 3 लेखि पारिबा एटा गोटे कॉमन जे थ्रू छि बाहर को नै गली किछ एटी चेंज चार्ज करनी
ये लक्ष्य कर एबीसी कौन कली रो वाइज मल्टीप्लाई करी कलम वाइज कमन नहीं गली रो वाइज एबीसी मल्टीप्लाई करी बर्तमान जो एबीसी मल्टीप्लाई कर सारा देखिए एबीसी जो आसी कमन नहीं जी सो दैट बर्तमान लक्ष्य कर कौन आसीगला वन ए स्क्वायर ए क्यू वन बी स्क्वायर बी क्यू वन सी स्क्वायर सी क्यू से कहला प्रॉपर्टीज यूज करके कर विदाउट एक्सपांडिंग मान देख जहाँ दिला आसीगला तेणु फाइनाल जहाँ आसला लिखीद वन ए स्क्वायर ए क्यू वन बी स्क्वायर बी क्यू वन सी स्क्वायर सी क्यू बुझेगा ये आम प्रॉपर्टीज प्रूफ करदे फर्स्ट बिट प्रमाण होगा सेकेंड बिट को आम जी सेकेंड बिट क्वेश्चन को आम जी लक्ष्य कर कौन दे प्रूफ करने एगुड़ाक सब तुम बहर एलिमेंट्स बहर एग्जाम्पल अच्छी एलिमेंट्स बहर एग्जाम्पल अच्छी एग्जाम्पल मुझी एक्सरसाइज भी गुड़ाए प्रोब्लेम ये करवाक पड़ो कारण थे बुझी नगला पर्यंत तुम्हें करना पसिबल नुह कि प्रोब्लेम मत करा पड़ो तले सेकंड वीक को आस वन ए स्क्वायर माइनस बी सी वन बी बी स्क्वायर माइनस सी ए वन सी सी स्क्वायर माइनस ए बी आर डिटरमिनेंट वैल्यू कहि प्रूफ करके देखा जीरो हम तले वर्तमान मते को थर्ड कॉलम रे दीटा एलिमेंट मिसिंग अछि ए स्क्वायर माइनस बी सी बी स्क्वायर माइनस ए सी स्क्वायर माइनस प्लस थे प्लस होता माइनस ना गोटे रो कलम जिते एलिमेंट मिसिक थोड़ा डिटरमिनेंट करवा प्रथम कथा दीटा डिटरमिनेंट कर गोटे वन ए स्क्वायर वन बी स्क्वायर वन सी सी स्क्वायर करदे फास्ट नहीं कि जेहेतु माइनस अच्छी माइनस लिखिली जदि प्लस था प्लस लिखि था कौन लिखिली वन ए बी सी वन बी सी ए वन सी ए बी बुझिपाल समस्ते तले कौन कले थर्ड कलम जो माइनस सैन अच्छी माइनस लगे थर्ड कलम जेहतु दीटा एलिमेंट मिसिक अच्छी वन ए स्क्वायर वन बी बी स्क्वायर वन सी सी स्क्वायर गोटे माइनस लिखिली वन ए बी सी वन बी सी ए वन सी ए बी बुझीगला तो दीटा आसीगला बर्तमान कौन ना दीटा एलिमेंट थी दीटा डिटरमिनेंट एक्सप्रेस करदे नेक्स्ट लक्ष्य कर जेहेतु आम को जीरो प्रूफ कर लक्ष्य कर आम आई न करी चिंता कर जो ये सहित ये सामान ओब्विययसली जीरो तो पूर्व तो मुझे कहली जो एबीसी सी ए थी एबीसी सी ए थी एबीसी मल्टीप्लाय कर डिवाइड करवा सो दट इजिली हमें कौन करवा ना या कली फास्ट को रखीदेली वन ए स्क्वायर वन बी स्क्वायर वन सी सी स्क्वायर बुझीगला नेक्स्ट लिखिले माइनस एटी फर्स्ट रो रे बीसी थियो रे ए मल्टीप्लाई करछे रे बी मल्टीप्लाई करछे रे सी मल्टीप्लाई करछे तन 1 बाय एबीसी करली एटी कोन करली ए स्क्वायर एबीसी फर्स्ट रो रे ए मल्टीप्लाई करली सेकंड रो रे बी मल्टीप्लाई करली माने फर्स्ट डिटरमिनेंट फिक्स रहला सेकंड डिटरमिनेंट को चेंज करछे फर्स्ट रो रे ए सेकंड रो रे बी थर्ड रो रे सी तले एटी हला कोन बी बी स्क्वायर एबीसी थर्ड रो रहला सी सी स्क्वायर एबीसी बुझेगा जो आसला बर्तमान लक्ष्य कर कौन मुझे सेकेंड डिटरमिनेंट को चेंज करी जाऊँगी फास्ट को जहाँ थी फिक्स रखिली बर्तमान लक्ष्य कर एगेन एबीसी मुझे जदि रो वाइज आम एबीसी मल्टीप्लाय कले फास्ट रो रे सेकेंड रो रे बी थर्ड रो रे सी मल्टीप्लाय कले से अनुसार एबीसी डिवाइड कली बर्तमान थर्ड कलम रु देख एबीसी कमन चली जा तले 1a स्क्वायर 1b b स्क्वायर 1c c स्क्वायर फर्स्ट डिटरमिनेंट फिक्स अछि एटी abc जतले कॉमन नै गली abc रहला आ रहला a स्क्वायर 1 b b स्क्वायर 1 c c स्क्वायर 1 अगेन ये कैंसिल हो गेला हमे या पाइले 1a स्क्वायर 1b b स्क्वायर 1c c स्क्वायर माइनस लकेटा आमर एटी वन अच्छे मुझे कौन करा एटिकी माइनस कली कौन कली ना ए वन ए स्क्वायर बी वन बी स्क्वायर सी वन सी स्क्वायर कली ये कौन कली कलम टू कलम थ्री की एक्सचेंज करदेली यार कलम टू रु कलम थ्री रु कलम थ्री टू रु कलम थ्री टू टा थ्री थ्री टा वन थ्री टा टू नेगेटिव आसला तेना दीटा कलम बार रोक जो एक्सचेंज करेगा
नेक्स्ट प्रॉपर्टी जे लक्ष्य कर आउ थरे पुनी चेंज करू छी पुनी आउ थरे चेंज करू छी लक्ष्य कर 1a स्क्वायर 1b b स्क्वायर 1c c स्क्वायर माइनस पुनी लक्ष्य कर ए सेकंड कॉलम रो फर्स्ट कॉलम रो सेकंड कॉलम करू छी फर्स्ट कॉलम रो सेकंड कॉलम रो फर्स्ट कॉलम सो दैट अगेन कौन आसी जीवो माइनस आ गुटे माइनस आसी हला त हम लिखली 1 1 1 ए बी सी ए स्क्वायर बी स्क्वायर सी स्क्वायर त हम वर्तमान लक्ष्य कर कौन हला तीनटा जेतु माइनस हला ये माइनस हे हला त हम आ या लिखिबा 1 ए स्क्वायर 1 बी बी स्क्वायर 1 c c स्क्वायर माइनस माइनस 1 a स्क्वायर 1 b b स्क्वायर 1 c c स्क्वायर डिटरमिनेंट वैल्यू दीटा आगे देखो इक्वल हैला फर्स्ट डिटरमिनेंट सेकंड डिटरमिनेंट इक्वल हैला सो डिटरमिनेंट टोटल वैल्यू टा 0 बोली कहिबा एटा जे आटा से आछि सो डिटरमिनेंट वैल्यू टोटल ऊपर 0 हैला त लेबड़ी लक्ष्य कर हम कोन करले ना यूजिंग प्रॉपर्टीज यूज करके हम ताको प्रूव करके देखले जे ठीक हैला नेक्स्ट अब द एग्जांपल तुम को दउ छी नेक्स्ट एग्जांपल उठे दउ छी कहला फैक्टराइज द डिटरमिनेंट एक्स क्यू माइनस ए क्यू एक्स स्क्वायर एक्स बी क्यू माइनस ए क्यू बी स्क्वायर बी सी क्यू माइनस ए क्यू सी स्क्वायर सी विदाउट एक्सपांडिंग बुझेगा से क्वेश्चन है कहला एटा को फैक्टराइजेशन कर विदाउट एक्सपांडिंग ताले क्वेश्चन हमें जीवा सॉल्यूशन ले लेक x क्यू माइनस a क्यू x स्क्वायर x b क्यू माइनस a क्यू b स्क्वायर b c क्यू माइनस a क्यू c स्क्वायर c त प्रथम एटि जानि पर जो जे तो फर्स्ट कॉलम दीटा एलिमेंट में सिक छि ताको दीटा डिटरमिनेंट रे एक्सप्रेस कर दवा तले फर्स्ट लिख x स्क्वायर x x क्यू x स्क्वायर x b स्क्वायर b c क्यू स्क्वायर c बुझेला माइनस a क्यू b स्क्वायर b a क्यू c स्क्वायर c बुझेला फर्स्ट एलिमेंट सेकंड कॉलम थर्ड कॉलम रहला सेकंड एलिमेंट आउ सेकंड रो सेकंड कॉलम थर्ड कॉलम रहला जस्ट कौन कली मु एटा को दीटा डिटरमिनेंट एक्सप्रेस कली अधिका तो सब समान रहला एटा रो फर्स्ट एलिमेंट ने की गुटा कली सेकंड एलिमेंट ने की गुटा कली माइनस से थी बार माइनस कली प्लस तने प्लस एटा ना माइनस तले माइनस आ आ पर स्टेप रे लिखा कर कौन करू छी फर्स्ट रो रे देखो फर्स्ट डिटरमिनेंट रो फर्स्ट रो रे x कॉमन जीवो एटे b कॉमन जीवो एटे c कॉमन जीवो ताले मो एटी कोन कली x b c कॉमन नै कली एटी x कॉमन नै कि लिखले x स्क्वायर x 1 एटे लिखले b स्क्वायर b 1 एटे लिखले c स्क्वायर c 1 बुझला फर्स्ट रो रो x कॉमन ले सेकंड रो रो b कॉमन ले थर्ड रो रो c कॉमन ले कारण हम डिटरमिनेंट रे गुटे रो रो जीव कॉमन मैट्रिक्स रे सब एलिमेंट रो जीव कॉमन एथि लखे कर a क्यू कॉमन चली गला फर्स्ट कॉलम रो बुझेला एथि आसला x स्क्वायर x b स्क्वायर b c स्क्वायर c हला बुझेला तो वर्तमान कोन करिबा लक्ष्य कर एति की करि सारीबा परे सेकेंड डिटरमिनेंट रे वर्तमान जदि आमे चेंज करि दउचे ताहाले कोन हे जीवो एठी रहला x bc x स्क्वायर x 1 b स्क्वायर b 1
सी स्क्वायर सी वन रो डिटरमिनेंट हलो माइनस वर्तमान कौन करछी एटा को एठी आनुची एटा को एठी नाउची एवं तापरे कौन करबी तने फास्ट कौन करबी कॉलम 1 रो कॉलम 2 करबी एठी ए क्यू रहला एवं डायरेक्ट मु लिखली x स्क्वायर b स्क्वायर c स्क्वायर x b c 1 1 1 कौन कले देखा के आगे मु कौन कली ना कॉलम 1 कॉलम 2 रिप्लेस कर देली देन कली कॉलम 2 आ कॉलम 3 को रिप्लेस करली आगे कॉलम 1 रो कौन कली कॉलम 2 नेगेटिव आसला एगेन कॉलम 2 रो कॉलम 3 कॉलम 3 कॉलम नेगेटिव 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 पॉजिटिव नेगेटिव ऑलरेडी थिला एठी नेगेटिव अछि मु दी थर चेंज करली दी थर माने दीटा माइनस माइनस ये प्लस ये माइनस माइनस हो गेल एठी लेखिल आगे कॉलम 1 रो कॉलम 2 कली एटा रोटा कर दे त नेगेटिव आसला नेक्स्ट एठी उठे नेगेटिव आसन दे है ता परे ताले एठी 1 1 हो छे एठी बळे आसला एक्स बीच रे एक्स बळे आसला त कॉलम 2 टा कॉलम 3 कली त आगे कली कॉलम 1 रो कॉलम 2 कॉलम 2 रो कॉलम 1 देन रिप्लेस करली कॉलम 2 रो कॉलम 3 कॉलम 2 त माइनस माइनस प्लस हो गेल गोटे माइनस आ गेल ए दीटा जक समान देख हो गेला ताले एक्स बी सी माइनस ए क्यू आसी गेला एटा एटा समान हो गेला ताले ए दीटा कॉमन चली गेला एक्स बी सी माइनस ए क्यू एठी रहला केते एक्स स्क्वायर एक्स 1 b स्क्वायर b 1 c स्क्वायर c 1 बुझेला तले ए जो रहिला लक्ष्य कर वर्तमान ये त गोटे फैक्टर आकर ऑलरेडी आसी जाय छी एटा ऑलरेडी आमे करबा त वर्तमान मते कह ए जो तीनटा 1 आसीला मो ऑलरेडी कहि देली तमको गुट्टे कॉलम रे आमे चेष्टा करबा तीनटा एलिमेंट समान ऑलरेडी अछि आ एठी किछि बेसी करबा को पड़िबो नाही खाली तीनटा 1 आसीला माने दीटा को जीरो कर दीटा को केमिति जीरो करबा ना दीटा रो को आमे सबट्रैक्ट करि देले जीरो हो जइबो चले वर्तमान लखे कर हम कोन करू छी x bc माइनस aq एते के छ एटा को जीरो करि देले x स्क्वायर माइनस b स्क्वायर x माइनस b जीरो एठी लिखले b स्क्वायर माइनस c स्क्वायर b माइनस c जीरो एठी लिखले c स्क्वायर c 1 जहाँ एठी प्रॉपर्टीज यूज करिबो सांगे सांगे लिखिबो r1 r1 रो r2 कले r2 रो r3 कले r1 को रिप्लेस करछ r2 माध्यम रे ता माने r1 इज रिप्लेस्ड बाय r1 माइनस r2 एवं r2 इज रिप्लेस्ड बाय r2 माइनस r3 r1 टा त रिप्लेस करलो r2 माध्यम रे r2 किछ चेंज हेनी r1 ही चेंज है r2 जे त चेंज करलो r2 रोही r2 टा वर्तमान चेंज होला r3 रो भी चेंज हेनी r2 माइनस r3 बुझियाला तण वर्तमान लक्ष्य कर जेहेतु एठी कॉमन किछ नै जाउसी कॉमन नै जीवा x bc माइनस aq एठी नली x माइनस b b माइनस c फर्स्ट रो कॉमन नली x माइनस b सेकंड रो कॉमन नली b माइनस c ताले कोन हला लक्ष्य कर x प्लस b हेइ गला स्क्वायर माइनस b स्क्वायर a माइनस b कॉमन हला एठी 1 एठी 0 हेइ गला एठी b माइनस c कॉमन गले रहला b प्लस c एठी 1 एठी 0 एठी c स्क्वायर c 1 बुझियाला ताले ए जो आसेला ई जो आसेला लक्ष्य कर तुम कहिदिल कॉमन आगे नै जेबो देन सबले एक्सपांड करियो एटा सेकंड ऑर्डर रहला दीटा जीरो हेला ओनली इटा करबा थर्ड कॉलम टा को एक्सपांड करिया माने इटा इटा कटियाला परे सेकंड ऑर्डर हे गला तमे जत थर्ड ऑर्डर अछि आमे कोन करू जे ना सेकंड ऑर्डर करू जे प्रॉपर्टी यूज कला परे दीटा जीरो आसेला माने सेकंड ऑर्डर हे गला त ऑब्वियसली मोले के लिए xbc aq एटी लिखले x b एटी लिखले b c ताले देखो एठी प्लस तने एटा एटा कैंसिल होला एती की लीडिंग डायगोनल माइनस ऑफ डायगोनल तने x प्लस एती की माइनस एती का माइनस बी माइनस सी ताले बी भी कैंसिल होला ताले ए हमे पाइले x bc माइनस a cube x माइनस b b माइनस c आउ x माइनस c ताले एठी लक्ष्य कर जे आसीला जो चारिटा फैक्टर आसेला लख्या कर r पावर 1 r पावर 1 r पावर 1 r पावर 3 3 एक 4 एक 5 एक 6 जो क्वेश्चन हमर थिला क्वेश्चन जो थिला लख्या कर बोल से क्वेश्चन टा को लख्या कर मेन डायगोनल जो क्वेश्चन टा थिला तार पावर केते थिला
ना या थिला क्वेश्चन x क्यूब एटे थिला b स्क्वायर एटे c ए बोले लिखा थिला एपोटो थिला c क्यूब माइनस a क्यूब एटे थिला b स्क्वायर ले एटे x थिला एटे x स्क्वायर थिला लिखा कर एटे थिला x स्क्वायर एटे तार जा भी समझे था वो वर्तमान लक्ष्य कर यही जो मल्टीप्लाई कला पर एटी तीन दो पांच एक छ एटी भी लक्ष्य कर तीन दो पांच एक छ एटी भी लक्ष्य कर छ थिला मैक्सिमम थिला के था सिक्स ना एटी भी देखा आसे छ ये ला थ्री ये वन फोर एटी फाइव एटी सिक्स तीन टा फैक्टर आसे छ मैक्सिमम से आई पर एटी दीटा नुआ जिनिस तमे जानिबा को पाइलो जेडे मैक्सिमम डिटरमिनेंट एक्सपांड करी साला पर देखिबा केते हाईएस्ट पावर आसी परबो ना 6 आसी परबो इट इज 6 आसेला सेकंड कथा ए आसेला जे आमे केते थरो एट ए टाइम प्रॉपर्टी यूज करी परबा थर्ड ऑर्डर माने तार सूत्र या n माइनस 1 टाइम एट ए टाइम प्रॉपर्टी यूज करी परबो नर r1 टा को यूज करलो r1 रु r1 टा को चेंज करलो r2 टा को चेंज करो r3 से टा को चेंज होई परबो नाही जे कौन दिटा चेंज करियो उठे सब बड़े कांस्टेंट रहला एटा के चेंज होबो नाही त नया कहला जे काई कहू नाही लगे करो आर1 जे त चेंज हला आर1 आर2 बार 3 माध्यम रे त आर2 टा चेंज हला का माध्यम रे ना आर3 माध्यम रे ऑलरेडी आर1 चेंज ही सारे छि बुझियाला ताले जोटा चेंज ही सारे छि ताको हम आउ चेंज करि परबा नाही ताले जो दिया मैं कोई बा आठ टा देगा आरवान टा आठ टू माध्यम मरे चेंज करी ची आठ टा आरवान टा आठ टू माध्यम मरे चेंज कर ले आठ टू रो भी चेंज नहीं है आरवान लो चेंज है आठ टू टा जेतर चेंज कर ले आउ जे आठ टू टा आठ थ्री माध्यम मरे कर ले आरवान माध्यम मरे ऑलरेडी है ही सारी ची तेरे मु उठे जगह ही साला तेरे मु उठे कॉम करी करी आपको पढ़ो ची ये तेरा तुम्हारा देखे ची एग्जांपल नेक्स्ट क्लास रे किसी आमे प्रॉब्लम करिबा नेक्स्ट प्रॉब्लम के सिख जिबा ए बडी गुडाय एग्जांपल अछि प्रॉब्लम करिबा ए जो चालिबो वर्तमान 5-6 टी चालिबो क्लास खाली प्रॉब्लम रो बहुत प्रॉब्लम एठी अछि ए बडी प्रॉब्लम चालिबो तमे जण ए गुडा को भलो भाबरे प्रैक्टिस करिबो जो गुडा को एडा सब एग्जांपल बही रे अछि भलो भाबरे गुटी गुटी करिबो जो गुडा डाउट्स रहिबो कमेंट्स रो कहिबो पचारिबो नाले मोर तो नंबर देची व्हाट्सएप रे नंबर देची सेतरे तमे पचारि परिबो एनी हाउ को गुटी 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 प्रॉपर्टीज टा इंपोर्टेंट जे हेतु प्रॉपर्टीज भलो भाबरे ताको सारिबो ता परे हम जे प्रॉब्लम करिबा नेक्स्ट किंतु जति की कले भलो से प्रैक्टिस करिबो ता परे हम नेक्स्ट क्लास रे सेही प्रॉब्लम करिबा।